कब से है? कल से? उससे पहले कब से था कमर का? कितने अरसे से कमर का था? ये कंधों में खिंचाव, प्रेशर सारा महसूस होता है? इधर ये हिप के साइड से दर्द पूरा पाँव तक जाता है? दोनों में? पाँव की उंगलियां सुन्न होती हैं, दर्द करती हैं, टांग सुन्न होती है? यूँ पता लगता है ऐसे कीड़ियाँ सी चल रही हैं टांग में, पाँव में, लोगों को पता चलता है? अच्छा, वो इनको लोअर से सारा मसला है ना, इनकी पूरी रीढ़ की हड्डी इसकी इनकी रीढ़ की पूरी हड्डी जो है ना वो पूरी डिस्टर्ब है। आप लेटे होंगे? ये दो महीने 1.5 महीने पहले मेरे पीछे ना एक्सीडेंट हुआ था, मैं आपको आता हूँ। अच्छा, वो तो उस टाइम ठीक हो गया था। फिर अभी एक्सरे में कोई फ्रैक्चर तो नहीं है? फ्रैक्चर के इनका जो प्रॉब्लम है ना, इस प्रॉब्लम में इनके कम से कम 4 सेशन है। आज तो हमारा फ्री है, फिर कल आप इनको ले आएँ शाम को 6 बजे, ठीक है? फिर अगले दिन 6 बजे फिर वो सेशन क्या सोचते हैं, ठीक है? ये प्रॉपर ट्रीटमेंट कराना होता है। अगर बीच में छोड़ देंगे तो वो दोबारा से दर्दें फिर स्टार्ट हो जाएंगी, फिर आपको कुछ टाइम के बाद फिर 0 से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? इसलिए इसका प्रॉपर पूरा ट्रीटमेंट कराएंगे तो आपको काफ़ी अभी घुटनों वाला खास टांगें दोनों सीधी करें, बिल्कुल सीधा करें, जिस्म सीधे होकर लेटें, जिस्म को बिल्कुल सीधा कर दें सेंटर में, बिल्कुल सीधा करें जिस्म को, ऐसे ऊपर से भी बिल्कुल सीधा, सार सीधा रखें, सार सीधा रखें। इधर आएंगे आप, ये रख दें बाहर। इनकी ये देखें कि पाँव छोटा बड़ा लग रहा है आपको, टांग छोटी लग रही है, ये देखें ये बड़ा लग रहा है, आप देखें ढीला छोड़ने का, बिल्कुल ढीला छोड़ने का, ढीला छोड़ने का, टाइट नहीं करना, ढीला छोड़ने, कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, ढीला छोड़ने, ढीला छोड़ने का। ये कंधों का खिंचाव खत्म हुआ है, साइड करवट पे होकर उठें, साइड करवट पे होकर उठें, गर्दन ऊपर नीचे करें, बाजू ऊपर नीचे करें, जो खिंचाव था, प्रेशर था, खत्म हुआ है, हल्के हुए हैं कंधे, फर्क पड़ गया। वो आराम से आएगा भाई, वो प्रोसीजर होता है पूरा, उसके मुताबिक चल रहा है। इधर साइड करवट पे होकर लेटें, सांस लेने में मसला तो नहीं होता। नीचे वाली टांग सीधी करें, ऊपर वाली को ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ें टांग, इधर दर्द होता है, ये इधर साइड में इस हाथ को कंधे पे रखें, हाथ को नीचे रख दें, कंधे को ढीला छोड़ दें, पीछे जाने दें, ढीला छोड़ दें कंधे को, जिस्म को ढीला छोड़ें, बिल्कुल ढीला छोड़ें, पीछे जाने दें, ढीला छोड़ें, ढीला छोड़ें, पकड़ना नहीं है इसको, ढीला छोड़ें, पीछे जाने दें जिस्म को, कंधे को ढीला छोड़ देंगे, सर को नीचे रखें, डरे नहीं, पीछे जाने दें इस कंधे को। आपने कढ़ाया हुआ कंधा यूं ही ठीक होगा, कंधे को ढीला छोड़ें, जिस्म को ढीला छोड़ेंगे तो ठीक होगा, नहीं तो नहीं होगा। इसको बिल्कुल ढीला छोड़ें, टांग को ढीला छोड़ें, इसको पीछे
पीछे सीधे करेंगे जो टांग, इसको ढीला छोड़ दें टांग। अब इसके अंदर को किसी जाने नहीं, ढीला छोड़ दें ऐसे, यूँ ढीला छोड़ें। चलें साइड चेंज करें। ये घुटनों वाला का थोड़ा फाका है। एक साथ नहीं आता भाई, पूरा प्रोसीजर होता है उसके मुताबिक। साइड सीधा करें टांग को, नीचे टांग को सीधा करें, पीछे जाने के कंधे को ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ने कंधे को पीछे जाने दें, गर्दन को सीधा रखें, सिर्फ इसको पीछे जाने दें। चलें उठने साइड करवट पे होगी, सीधा नहीं होता, साइड करवट पे होगा। जी उठें चलें, ज़रा चल के चेक करें कमर का दर्द, गर्दन का दर्द, कंधों का इसमें कमर में जो सेंटर में दर्द है ना वो चेक करें, वो बेहतर हुआ है। कंधों का खिंचाव प्रेशर बेहतर हुआ है, वो ठीक हो जाएगा, ऐसा था वो ठीक होगा। अभी फर्क पड़ा है, पहले से कितना बेहतर लग रहा है? 100 में से कितने % बेहतर लग रहा है? 50% बेहतर लग रहा है, 70% लग रहा है, 100% लग रहा है, 90% लग रहा है? कितना बेहतर लग रहा है? काफ़ी बेहतर लग रहा है। चलिए आ जाए।